आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे एनीकास्ट डिवाइस की। ये एक ऐसा डिवाइस है जिसे यूज़ करके आप अपने मोबाइल की स्क्रीन अपने टीवी पे मिरर कर सकते हो। जैसे क्रोमकास्ट आपने सुना होगा, उस टाइप का ये डिवाइस है, बट इसका जो प्राइस है वो क्रोमकास्ट से बहुत कम है। 1000 में ये आप अमेज़ोन से ले सकते हो। और अनबॉक्सिंग के बाद हम देखेंगे कि ये डिवाइस काम कैसे करता है और ये आपको लेना चाहिए या नहीं। अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ये रेड बटन दबाकर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये बॉक्स मिलता है आपको। ये कंटेंट आपको बॉक्स में मिलता है। ये डिवाइस दिखने में बिल्कुल क्रोमकास्ट 1 की तरह लगता है। क्रोमकास्ट 2 का डिज़ाइन बिल्कुल अलग था, पर क्रोमकास्ट 1 बिल्कुल ऐसा ही लगता था। इसके पीछे एक बटन मिलता है आपको। आगे आपको बताता हूँ कि इस बटन का क्या यूज़ है। इसके साथ ये केबल मिलती है आपको। एक साइड माइक्रो यूएसबी है और दूसरी साइड एक तो यूएसबी कनेक्टर है और दूसरा ये वाईफाई डोंगल। आपको डिवाइस में माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलेगा, वहाँ ये केबल कनेक्ट करनी है आपको। एक यूज़र गाइड भी मिलती है आपको। इसमें सारे स्टेप्स बताए गए हैं कैसे आपको ये कनेक्ट करना है। चलिए अब हम टीवी से कनेक्ट करते हैं इसको। सबसे पहले आपको डिवाइस में केबल कनेक्ट करनी है इस तरह से। उसके बाद आपको इस डिवाइस को पावर देने के लिए यूएसबी केबल कनेक्ट करनी है। ये आप अपने टीवी के यूएसबी पोर्ट में भी कर सकते हो, या जिस चार्जर से आप अपना मोबाइल चार्ज करते हो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। अब आप ये डिवाइस अपने टीवी के HDMI पोर्ट में कनेक्ट कर दीजिए। ये स्क्रीन आपको शो हो जाएगी। अब आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। डिवाइस कनेक्ट करने के बाद सबसे पहले आपको इस एनीकास्ट डिवाइस को इंटरनेट से कनेक्ट करना है। उसके लिए पहले आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाकर वाईफाई सिलेक्ट करें। टीवी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं एक पासवर्ड और नेम मिलेगा आपको। अब वाईफाई में आपको यही नेम शो हो जाएगा। पासवर्ड एंटर करके कनेक्ट कर दीजिए। अब आप अपना ब्राउज़र ओपन करके सेकंड स्टेप में जो आईपी एड्रेस दिया हुआ है वो यहाँ एंटर कीजिए। ये पेज आपको शो हो जाएगा। यहाँ से सिलेक्ट कीजिए आप वाईफाई एपी। स्कैन पे क्लिक करके आप स्कैन कर सकते हैं। जो भी आपके आसपास वाईफाई डिवाइस हैं वो आपको यहाँ शो हो जाएंगे। यहाँ से आप सिलेक्ट कर लो जो भी आपका कनेक्शन है। अपने वाईफाई राउटर का पासवर्ड एंटर करके ईजिली आप कनेक्ट कर सकते हो। जैसे ही सक्सेसफुली कनेक्ट होगा तो स्क्रीन पे आपको शो हो जाएगा जो भी आपके राउटर का नेम होगा। चलिए अब आपको वो बटन प्रेस करना है जो मैंने आपको डिवाइस पे दिखाया था। ये बटन मोड चेंज करने के लिए है। बटन प्रेस करते ही ये स्क्रीन शो हो जाएगी आपको। अब यहाँ वेटिंग फॉर कनेक्शन लिखा आ गया। आपका डिवाइस रेडी है कनेक्शन के लिए। जो भी आपने सेटिंग की है वो फर्स्ट टाइम जब आप ये डिवाइस यूज़ करोगे तभी आपको करनी पड़ेगी। बार बार आपको सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं होगी। अब आपको अपने मोबाइल में वायरलेस डिस्प्ले ऑन करना है। नॉर्मली आप अपना मोबाइल इंटरनेट से कनेक्ट कर लीजिए। किसी मोबाइल में यहाँ नोटिफिकेशन पैनल में आपको कास्ट का ऑप्शन मिल जाएगा और बहुत से डिवाइस में ये ऑप्शन डिस्प्ले सेटिंग्स में होता है। अब मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ Xiaomi Redmi Note 3। इसमें ये ऑप्शन मोर में जाके है। ये देखिए वायरलेस डिस्प्ले। इस पर आप जाओगे तो ये सर्च करेगा नियर बाई डिवाइसेस। यहाँ आपको आपका डिवाइस शो हो जाएगा। क्लिक करके आप कनेक्ट कर दीजिए। ये मोबाइल की स्क्रीन अब टीवी पे मिरर हो चुकी है। अब जो भी आप अपने मोबाइल पे चलाओगे वो टीवी पर आप देख सकते हो। फॉर एग्जांपल आप यूट्यूब पे कुछ देखते हो तो ऐसे में ऑडियो भी आप टीवी पे सुन पाओगे। चलिए अब हम बात करते हैं ये डिवाइस आपको लेना चाहिए या नहीं। देखो ये डिवाइस तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से ये कनेक्ट होता है, बट अगर आप सोचो कि आप ये कनेक्ट करके मूवी देखोगे या यूट्यूब पे वीडियोज़ देखोगे तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़ा सा आपको ऑडियो सिंक में इशू आएगा। 1 सेकंड के आसपास ऑडियो डिले होती है। बाकी फोटोग्राफ्स देखने में या फेसबुक व्हाट्सएप यूज़ करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम बस वहाँ आएगी आपको जहाँ आपको वीडियो के साथ साथ ऑडियो भी सुननी है। खाली आप म्यूज़िक प्ले करते हो तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिलेगी। एनीकास्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लाने वाला हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।